बिना बात किए तुम किसी को भी तुरंत अट्रैक्ट कर सकते हो अगर तुमने ये 3 साइकोलॉजिकल ट्रिक जान लिया तो। नंबर 1, आईज कांटेक्ट। जब तुम 2 या 3 सेकंड तक कॉन्फिडेंटली आईज कांटेक्ट करते हो और हल्की सी स्माइल देकर नजर हटा लेते हो तो सामने वाले के दिमाग में तुरंत क्यूरियोसिटी क्रिएट होती है। नंबर 2, तुम्हारी बॉडी लैंग्वेज तुम्हारी सबसे लाउड आवाज होती है, इसीलिए सीधे खड़े रहो, शोल्डर ओपन रखो और रिलैक्स पोस्चर में रहो, इससे तुम कॉन्फिडेंट नजर आते हो। नंबर 3, मिस्टीरियस फैक्टर। हर चीज ओपनली मत दिखाना। जब तुम थोड़ा सीक्रेटिव रहते हो लोग तुम्हें समझने के लिए और ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। एक बात याद रखना, जो चीज रेयर होती है उसकी वैल्यू हमेशा हाई होती है। और ऐसे साइकोलॉजिकल ट्रिक जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।